हिचकी किसी के याद करने से नहीं आती, बल्कि इसके पीछे साइंस है। देखिए, हमारे चेस्ट और एब्डोमेन के बीच एक डोम शेप मसल होती है, इसे डायफ्राम कहते हैं, और ये मसल हमारी ब्रीदिंग को कंट्रोल करती है। अब कुछ रीजंस की वजह से डायफ्राम मसल में इरिटेशन हो जाती है, जैसे जल्दी जल्दी खाना, ओवर ईटिंग, स्पाइसी खाना, टेंपरेचर चेंज या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीना। इरिटेशन होने पर डायफ्राम नीचे की तरफ कॉन्ट्रैक्ट होने लगता है और तब हमारे लंग्स तेजी से हवा अंदर खींचते हैं। लेकिन उसी टाइम पे हमारे गले में मौजूद ग्लॉटिस झटके से बंद हो जाता है। ग्लॉटिस वॉइस बॉक्स का वो पार्ट है जो रेस्पिरेटरी पाइप को कवर करता है। हवा के तेजी से अंदर आने और ग्लॉटिस के अचानक बंद होने से ही एक साउंड निकलता है, जिसे हम हिचकी कहते हैं। मगर ये ठीक कैसे होता है? तो जब हम सांस रोक लेते हैं तो ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ जाता है, फिर जब हम पानी पी लेते हैं तो डायफ्राम रिलैक्स हो जाता है और तभी हिचकी बंद हो जाती है। तो अगली वीडियो में आप कौन से एवरीडे बायोलॉजिकल फिनोमेनन को जानना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।